तो गाइस आज है डे 1 और गाइस आज मैं अपने पापा की अल्टो निकाल के जल्दी से निकल लेता हूँ दिल्ली एयरपोर्ट के लिए। वहाँ गाइस मैं वेट करता हूँ सवारी के लिए, क्योंकि मुझे कमाने थे पैसे। फिर एक मुझे सवारी मिल जाती है जो होती है आंटी। सवारी को मैं जल्दी से बिछा कर उसकी लोकेशन पे निकल लेता हूँ और वहाँ गाइस लाइक कर दो तब तक के लिए, और मैं पहुँच के उसको उतार देता हूँ और निकल लेता हूँ दूसरी सवारी के लिए। फिर हमें यहाँ एक चाचा मिलते हैं जो सवारी में बैठते हैं और इनको निकल लेते हैं इसकी लोकेशन के लिए। तो उसको भी लोकेशन पे निकालते, पूरा दिन ऐसे करते करते मैंने पैसे कमाए। फिर हो चुकी थी रात, तो मैं इसलिए, मेरा घर तो है नहीं, इसलिए मैं यहाँ पे ही सोता हूँ मेरी कार के अंदर। तब तक